ये हमारे क्यूट फैन हमसे मिलकर इमोशनल हो जाते हैं। कहानी शुरू से शुरू करते हैं। एक फोन, 1, 2, 3 और पूरे 4 बच्चे यह फोन ठीक कराने के लिए आते हैं। यह रेडमी का लगभग 10 साल पुराना फोन है। फोन को ओपन करते हैं, देखते हैं फिंगरप्रिंट फ्लैक्स कटा हुआ है। चार्जिंग पर लगाते हैं तो कोई रिस्पॉन्स नहीं है। बैटरी माइनस में है इसलिए बूस्ट करते हैं। नया फोल्डर लगाकर चार्जिंग पर लगाते हैं। एमआई का लोगो शो कर रहा है। फोन रिपेयर करते हुए हम देखते हैं कि हमारा एक फैन हमसे मिलकर काफी इमोशनल हो चुका है। अब हम उससे हाथ मिलाते हैं और थोड़ी बातें करते हैं, तब जाकर उसके चेहरे पर मुस्कान आती है। अब हम अपने क्यूट फैंस के साथ कोल्ड ड्रिंक एंजॉय करते हैं और थोड़ी गपशप करते हैं एंड देन फोन ठीक करके वापस देते हैं। वो काफी खुश हैं और लास्ट में एक प्यारी सी सभी के साथ सेल्फी भी लेते हैं।